हेलो केजी क्लास। आज हम मैम के साथ आपकी इंग्लिश की बुक है लैंग्वेज ग्ली रीडिंग बुक, उसमें पेज नंबर 21 पढ़ेंगे, समझेंगे और आज हम न्यू साउंड लेटर लेंगे ई की प्रैक्टिस करेंगे और हम उसको किस तरह से रीड करते हैं ये हम मैम के साथ आज सीखेंगे। तो चलिए मैम के साथ स्टार्ट करते हैं पढ़ना। यस, शॉर्ट साउंड ई, तो हमें ई साउंड पर फोकस करना है। ई हमारा वॉवल लेटर भी है। ओके, पहले मैम ने आप लोगों को समझाया था कि हमारे वॉवल्स कौन कौन से होते हैं। ए, ई, आई, ओ, यू, दीज आर आवर वॉवल्स। ओके, तो आज हम वॉवल ई की साउंड पर फोकस करेंगे। ठीक है, आपने मैम के साथ ध्यान देना है और पढ़ना है। सबसे पहले लेटर हमारा लिखा है बी। ओके, और बी में से साउंड कैसी आती है? ब की। ओके, और ई नेक्स्ट लेटर है हमारा ई। ई में से कैसी साउंड आती है? जल्दी बताइए आप लोगों को पता है? वेरी गुड। ई में से साउंड आती है ए की। कौन सी साउंड आती है? ए की। और एन में से कैसी साउंड आती है? ना की। अब हम इसे साउंड के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे। ब, ए, न, बैन। कितना इजी हुआ ना हमें पढ़ना। अगर हम साउंड के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे तो हम बहुत इजीली पढ़ पाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट लेटर है हमारा टी। टी में से साउंड आती है ट। ट। ई में से साउंड ए की। ट, ए, और डी में से साउंड ड की। ट, ए, ड, टैड। वेरी गुड। नेक्स्ट है हमारा लेटर प। पी में से साउंड आती है प की। ई में से साउंड आती है ए की। और टी में से साउंड आती है ट की। प, ए, ट, पैट। नेक्स्ट पढ़ते हैं। बी में से साउंड बताइए आप। लव, आप बताइए बी में से कैसी साउंड आती है? ब की। वेरी गुड। और अक्षत आप बताइए ई में से कैसी साउंड आती है? ए की साउंड आती है। वेरी गुड। और वानी आप बताइए डी में से कैसी साउंड आती है? ड की। तो ब, ए, ड, बैड। यस। अभी कुणाल बताएंगे आर में से कैसी साउंड आती है। बताइए जल्दी से कुणाल। यस, आर में से साउंड आती है र की। र, ए, ड, रेड। आप बताइए खुश। एल फॉर लाइन लिखा है। एल में से कैसी साउंड आती है? लाइन बोलेंगे तो कैसी साउंड आएगी? ल की। और ई में से तो आपको पता ही है कैसी साउंड आएगी? ए की। ल, ए, ट, लेट। और इसमें से कैसी साउंड आती है? एफ में से फ की। फ, ए, ल, ल, फैल। ग, ए, ट, गेट। ठीक है, तो हमें जो लेटर की साउंड आती है उसके अकॉर्डिंग रीड करना है। एक बार मैम के साथ रीड करते हैं फिर से। ब, एन, बैन। ट, ए, ड, टैड। प, ए, ट, पैट। ब, ए, ड, बैड। र, ए, ड, रेड। ल, ए, ट, लैट। फ, ए, ल, ल, फैल। ग, ए, ट, गेट। ओके, अब हम अपना नेक्स्ट पैराग्राफ पढ़ते हैं। सबसे पहले हम पिक्चर्स को ध्यान से देखते हैं। आपको पिक्चर में यहाँ क्या क्या दिखाई दे रहा है पहले बताइए। यस, हमें एक बेड दिखाई दे रहा है। बेड पे पिलो रखा है, एक बेडशीट है और एक ब्लैंकेट है। और ब्लैंकेट के ऊपर कौन बैठा है? एक डॉग बैठा है और साथ में एक गर्ल है।
ओके। और बैड कौन से कलर का है? रेड कलर का है। अब हम अपना ये पैराग्राफ रीड करेंगे। ओके। टैड, टैड IS is a pet, pet। पेट माने क्या होता है? पालतू जानवर, जिसको हम घर में पालते हैं। ओके। तो ये जो टेड है, टेड नाम है डॉग का। डॉग का क्या नाम है? टेड। टेड जो है वो पेट एनिमल है, पेट है। ओके। नेक्स्ट है टैड, टैड IS is BEN''S, बेंस। इसको हम पढ़ेंगे बेंस, पेट। अब बेंस जो है ये एपोस्ट्रोफी एस का के लिए यूज करते हैं। तो टैड इज बेंस पेट। टैड किसका पेट है? बेंस का। इट मीन्स इस गर्ल का नाम बेंस है। क्या है इस गर्ल्स का नाम? बेंस। बेंस का पेट है। कौन है? टेड। यस। नेक्स्ट पढ़ते हैं। बैन, बैन। लेट्स, लेट्स। बैन लेट्स टेड इन हर बेड। जो बैन है वो टेड को कहाँ ले आई है? अपने बेड पर। द बेड इज रेड, रेड। बेड कैसा है हमारा? रेड। ये लिखा है द बेड इज रेड। टेड फेल ऑफ द बेड। टेड जो है बेड से गिर गया। गेट अप टेड। उठो टेड। कौन बोलता है? आप बताइए कौन बोलता है? बेंस बोलती है। बेन सेज। बेन ने कहा कि उठो टेड। ठीक है, एक बार फिर से रीड करते हैं हम। टेड इज अ पेट। टेड जो है वो एक पेट है। टेड इज बेंस पेट। टेड जो है वो बेंस का पेट है और बेंस इस गर्ल का नाम है। ओके। बैन लेट्स टेड इन हर बेड। बैन जो है टेड को अपने बेड पर ले आई। द बेड इज रेड। बेड जो है वो रेड कलर का है। टेड फेल ऑफ द बेड। टेड जो है वो बेड पे से गिर गया। गेट अप टेड। कौन बोलता है? बेंसिस। बेंस बोलती है उठो टेड। ओके। ये हमने पैराग्राफ रीड कर लिया। अब हमने देखनी है इसकी एक्टिविटीज क्या है। रीड करते हैं। फाइंड एंड सर्कल दीज वर्ड्स इन द स्टोरी। ओके। हमने अभी ये स्टोरी रीड करी है। इसमें हमने ये वाले वर्ड्स ढूंढने हैं और उनको सर्कल करना है। चलिए तो हम करते हैं। सबसे पहला वर्ड है हमारा बेड, बैड। अब हमने बेड इसमें ढूंढना है। बेड आएगा, देखो द बेड, बैड। इसको हम सर्कल कर देंगे। बैड इज रेड। ठीक है। टेड फेल ऑफ द बेड। फिर से बेड आया तो इसको हम सर्कल कर देंगे। नेक्स्ट लेटर है हमारा एट गेट। क्या हमारी स्टोरी में गेट आया है? हमने देखना है। कोशिश करनी है ये बच्चे खुद करें और चीज़ों को समझना स्टार्ट करें। ये देखिए एट गेट अप टेड। उठो टेड। तो गेट को हम सर्कल कर देंगे। एक बार ही आया हमारा गेट। नेक्स्ट है एट पेट। पेट देखना है। टेड इज अ पेट। पेट को सर्कल कर देंगे। टेड इज बेंस पेट। पेट को सर्कल करना है हमने।
यस। अब नेक्स्ट है हमारा लेट। ल एट लेट्स, लेट के आगे एस लगा दिए। तो इस तरह से हमने इन वर्ड्स को सर्कल करना है। नेक्स्ट एक्टिविटी देखते हैं, राइट द करेक्ट वर्ड टू आंसर दीज क्वेश्चंस। इन क्वेश्चंस के हमने आंसर लिखने हैं। ओके, रीड करते हैं। ये रीड करना अभी आपको नहीं आएगा, इसमें हमें थोड़ी सी मम्मा की मदद लेनी पड़ेगी और थोड़ा सा आप खुद पढ़ सकते हैं। चलिए तो मैम के साथ स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन हमारा पहले क्या है, वह आर्ट वॉट, वॉट इज THE द नेम, NAME नेम ऑफ बेंस बेंस पेट। बेंस कौन थी हमारी, गर्ल, और पेट किसका था, बेंस का। अब बेंस के पेट का नाम क्या था, हमने यहाँ पर रीड करा था, टेड इज अ पेट, टेड इज बेंस पेट। तो बेंस का पेट कौन है, टेड। तो हमें यहाँ क्या फिल करना होगा, टेड, टेड। नेक्स्ट रीड करते हैं, व्हाट कलर इज द बेड, बेड का कलर क्या था बताइए आप, आपको तो देखकर भी पता चलेगा, यस, रेड कलर का, रेड। ओके, नेक्स्ट रीड करते हैं, हु। ये सब हमारे साइट वर्ड्स हैं। साइट वर्ड्स भी हमें समझने होंगे। साइट वर्ड्स भी मैम आपको आगे आने वाली क्लासेस में समझाएंगी। अगर हमें साइट्स वर्ड्स रीड करना आ जाता है और साउंड के अकॉर्डिंग पढ़ना आ जाता है तो हम बड़े बड़े पैराग्राफ्स भी रीड कर पाते हैं। ठीक है, अभी हमें मैम और मम्मा की हेल्प लेनी होगी। हु का मतलब होता है कौन, ठीक है। हु फेल, हु फेल ऑफ द बेड, कौन गिरा था बेड पे से, बताइए जल्दी से, यस, डॉग गिरा था। और डॉग का नाम क्या है, बताइए जल्दी से, टेड। तो हम यहाँ लिख देंगे टेड। तो आपने ये वर्क कंप्लीट करना है। पेरेंट्स से मेरी रिक्वेस्ट है कि वो बच्चों को वीडियोस जरूर दिखाएं ताकि उन्हें समझ में आए और वो अपना वर्क खुद करें। तो जल्दी से अपना वर्क कंप्लीट कीजिए और मैम के पास सेंड कीजिए। बाय बाय, टेक केयर।